हाँ जी, आ देखो हुण आपां ताड़ दित्ते ने अंदर अपने मुर्गे मुर्गियां ते गर्मी बहुत है अज बाहर नहीं ये दाना खांदे पे ना पानी पींदे पे अंदर नहाउंदे भज भज के सारे फीडर आप अंदर कर दिते हैं। आ देखो बह गए ने दाना खान लग पे ने अरे कुछ इधर अंदर बैठे हैं। कुछ फीडर आप इधर रख दे पानी भी इधर रख दिता तो इन्होंने वास्ते डंडे लाए ने इधर इन्होंने उत्ते छाला छूला मार लेंगे ने तो इधर आप लाइया हुई फटियां बारी विच इन्होंने उत्ते बह जाते ने ये सारे लगे हुए हैं दाना खान।